गाइस, तो आज मैं आया हूँ खेत में और यहाँ पे बहुत सारे नींबू लगे हैं। ये देखो 3 नीचे भी गिरे हैं, तो अब मैं इन्हें तोड़ूंगा। ये तो अब मैं आपको मिर्ची दिखाऊंगा। ये देखो मिर्ची, ये हरी मिर्च है, ये लाल मिर्च है, ये और हरी मिर्च है, ये वाली मिक्स मिर्च है। इधर अभी लगी नहीं है, इधर शायद लगी है। हाँ ये देखिए हरी मिर्च, इधर 2-3 लगी हुई हैं। तो गाइस ये मिर्च हैं, ये बहुत तीखी होती हैं। ये बहुत स्पाइसी मिर्च हैं। और ये भी हैं, ये भी हैं, ये भी हैं, बहुत सारी हैं। यहाँ भी लगी हैं, यहाँ तो नहीं है, यहाँ भी। तो अब मैं आपको दिखाऊंगा अरबी के पत्ते। ये देखो यहाँ पे कितने सारे लगे हैं। यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, अरे यहाँ भी लगा है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, बस बहुत सारे हैं। तो गाइस अब ये भिंडी के लंबे लंबे हैं और गार्लिक यानी लहसुन भी आगे लगे हुए हैं। ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे। तो बाय, आपको कैसा लगा हमारा खेत? बाय।